गाइस, क्या आपने कभी ये सोचा है कि स्मार्टफोन के चार्जर के अंदर क्या होता है? तो इस एक्सपेरिमेंट किया एक फेमस यूट्यूबर ट्रैकिंग टेक ने। तो सारा वीडियो का क्रेडिट उन्हीं को जाता है। तो सबसे पहले इन्होंने लिया एक चार्जर और इस चार्जर के एक होल्डर में इसको फिट कर लिया है, लेकिन सेफ्टी फोर्स। अब स्टार्ट करते हैं एक्सपेरिमेंट को। इन्होंने कटर के मदद से इस चार्जर को काट रहे हैं। फाइनली गाइज हमारा चार्जर है पूरी तरीके से कट गया है। तो आप खुद देख लीजिए चार्जर के अंदर क्या था। तो इस पिक्चर में जो आप देख रहे हो, अपर वाला जो हिस्सा है वो है आउटर सेल, और मिडिल वाला जो हिस्सा है वो है ट्रांसफॉर्मर, और लास्ट वाला जो हिस्सा है वो है इंडिकेटर। गाइज आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट में जरूर बताएगा। ऐसे मोर फैक्ट्स के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब जल्दी से कर दो।